दोस्तों ये है 170 साल पुराना जर्मनी का सबसे खतरनाक पहेली। और इस पहेली का खास बात है कि इन दोनों लकड़ी के टुकड़ों के अंदर से रिंग को बाहर निकालना है। लेकिन कुछ लोग जल्दबाजी में इधर उधर करके बाहर निकालने का प्रयास करेंगे, लेकिन फिर भी ये पहेली सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि इस पहेली को ध्यान से देखो तो बीच में खांचा बना है, जिसको सॉल्व करने के लिए दिमाग का एक ट्रिक यूज करना पड़ता है। तो आइए समझते हैं कि इस पहेली को कैसे सॉल्व करना है। लेकिन वो देखने से पहले सुंदर लड़की को खूब भर भर के लाइक सब्सक्राइब करते हो, लेकिन हमारे देश के प्यारे इंडियन आर्मी को कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता है। तो आज आप लोग इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके इंडियन आर्मी का पावर सबको दिखा दो और कमेंट में लाल दिल जरूर भेज दो। तो दोस्तों इस पहेली को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले पहेली को नीचे रख देना, उसके बाद जोर से पहेली को इस तरफ घुमाना। ऐसा करने पर खांचा अलग हो जाएगा और ये पहेली बड़े ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा।